ये मतलब आज तो तू अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने जाएगा। ओ देखो तो कैसे शर्मा रहा है। लेकिन भाई ऐसे भूत जैसा बन के जाएगा क्या? जा थोड़ा तैयार तो हो क्या, जा जल्दी से अच्छे से रेडी हो क्या। A few moments later. अबे ओए कितनी देर लगेगी, हो गया रेडी? मैं गेट खोल रहा हूँ अब।